दोस्तों मैं अभी जस्ट रनिंग के लिए आया था और इधर थोड़ा साइड मेरी नज़र एक वाटरफॉल पे पड़ी जो कि छोटा है लेकिन बहुत ही प्यारा है। तो चलिए आप लोग को दिखाते हैं वो वाटरफॉल। तो दोस्तों देख सकते हैं किस प्रकार का यहाँ है। अभी थोड़ा बारिश हुआ है इसलिए थोड़ा थोड़ा गिर रहा है और ना बहुत ही बढ़िया लगता है। और देख सकते हैं बगल में कितना फ्रेश पानी है, पूरा फ्रेश पानी है। देख सकते हैं आप यहाँ पे आप आके नहा भी सकते हैं। तो दोस्तों आइए, और जिसको पता है ये लोकेशन कमेंट करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।